क्या आप जानते हैं बिल्ली के अंदर कुदरत ने कई सारे खूबियां दिए हुए जिनकी वजह से इंसान बिल्लियों से बहुत फायदे हासिल कर सकता है। फॉरेन एक्सपेरिमेंट से पता चला है कि बिल्ली पालने से कई लोगों का डिप्रेशन दूर हुआ है और यहाँ तक कि साइंस के मुताबिक ये पता चला है कि बिल्ली की आवाज से इंसानों की सुस्ती और थकावट दूर हो जाती है और ये भी कहा गया है कि इनकी फ्रीक्वेंसी से हार्ट अटैक का भी खतरा कम हो जाता है। और तुम लोग ये सुनकर हैरान हो जाओगे कि हर एक बिल्ली का चेहरा तमाम जानवरों से ज्यादा खूबसूरत होता है। तुम लोगों में से किसी के पास भी बिल्ली है तो उसका नाम मेंशन